अरब की तपती हुई रे, जहाँ दिन उगलते हैं और रातें सन्नाटे में डूबी होती है, उसी वीरान धरती पर जन्मी थी एक ऐसी प्रेम कहानी जिसने इश्क को पागलपन और पागलपन को इबादत बना दिया। यह कहानी है लैला और मजनू की, जिसका जिक्र आपने अक्सर कहीं सुना ही होगा। एक ऐसा प्रेम जो मिलकर नहीं बिछड़कर अमर हुआ। बहुत समय पहले के एक अरब समृद्ध कबीले में एक बालक ने जन्म लिया। नाम था केस। तेज दिमाग, कोमल हृदय और शब्दों से खेलने वाला युवक। उसी नगरी में एक अत्यंत सुंदर कन्या रहती थी जिसका नाम था लैला। उसकी आंखों में सादगी थी और मुस्कान में मासूमियत। जब केस और लैला पहली बार मिले तो यह कोई साधारण मुलाकात नहीं थी। यह दो आत्माओं का मिलन था, जैसे बरसों से बिछड़े दो दिल फिर से मिल गए हों। धीरे धीरे यह मित्रता प्रेम में बदल गई। केस की हर शायरी में लैला की खुशबू बसने लगी और लैला की हर खामोशी में केस की आवाज गूंजने लगी। लेकिन यह प्रेम समाज की दीवारों से टकराने वाला था। कबीले की मर्यादा, इज्जत की बेड़ियां और झूठे सम्मान की जंजीरें इन दोनों के बीच खड़ी कर दी गई। जब केस ने लैला से विवाह की इच्छा जताई तो उसके प्रेम को पागलपन कह दिया गया। लोग हंसने लगे, ताने मारने लगे और केस को मजनू कहकर पुकारने लगे, यानी प्रेम में पागल। लेकिन मजनू के लिए यह पागलपन ही सब कुछ था। लैला को जबरन किसी और से ब्याह दिया गया, महलों में कैद कर दिया गया, जहां सोना था पर सुकून नहीं। और मजनू, उसने शहर छोड़ दिया। वह जंगलों, पहाड़ों, रेगिस्तानों में भटकने लगा। वह रेत से बातें करता, हवाओं से लैला का पता पूछता, चांद से कहता, क्या तुमने मेरी लैला को देखा है? उसकी शायरी अब दर्द से लथपथ थी। उसके शब्द से इश्क नहीं तड़प बन चुके थे। लैला भी जीवित थी, लेकिन भीतर से टूट चुकी थी। वह रात व आंसुओं में मजनू का नाम लिखती और हर सुबह उम्मीद के साथ जगती कि मेरा मजनू आएगा। समय बीतता गया। जुदाई ने दोनों को धीरे धीरे खत्म कर दिया। एक दिन लैला इस दुनिया से विदा हो गई। उसकी रूह आजाद हुई, लेकिन प्रेम अधूरा रह गया। जब मजनू को लैला की मौत की खबर मिली तो उसने रोना नहीं आया। वह सीधा लैला की कब्र पर पहुंचा। उसने मिट्टी को छुआ, मुस्कुराया और कहा, लैला, दुनिया में हमें अलग कर दिया, लेकिन अब हमें कोई जुदा नहीं कर सकता। और वही मजनू ने अपनी आखिरी सांस ली। कहते हैं दोनों की कब्रें पास पास बनी और उस वीरान जगह पर फूल अपने आप उग गए।